গণেশ চতুর্থী সমগ্র দেশের লগতে অসমতো গণেশ চতুর্থী পালন করা হয়েছে। পুয়ার ভাগৰ পৰা মন্দিরসমূহত ভক্তসকলৰ দীঘলীয়া শাড়ি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। মন্দিরসমূহৰ লগতে ব্যক্তিগতভাৱেও পূজা অর্চনা কৰিছে। যেহেতু এই সময়ত গণেশ দেৱতাই তেওঁ মাতৃ দেৱী পার্বতীৰ সৈতে কৈলাশ পৰ্বতৰ পৰা পৃথিৱীলৈ নামি আহে বুলি এক বিশ্বাস আছে আৰু তাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিততে এই উৎসৱ পালন কৰা হয়। বিভিন্ন ঠাইত বিভিন্ন ধৰণে পূজা পতা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে, গণেশ পূজা পতা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। ৰীতি নীতি নিয়মৰ মাজেৰে আজিৰ দিনটোত খুব সুন্দৰভাৱে যিহেতু পালন কৰি থকা হৈছে গণেশ চতুর্থী। কোৱা হয় গণেশ চতুর্থী আরম্ভ মানে এটা পূজার বতর আর গতি প্রেক্ষাপটত প্রেক্ষাপটতো আজির দিন গণেশ চতুর্থী এনে ধরনের খুব উলহ মালহে পালন করা হয়েছে। আর আমি যেহেতু পুয়ার ভাগরে রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তর থাকা মন্দির সমূহের আমি পোনপটিয়াক দেখাই গেছো, গতি সকলতে একে ধরনের পরিবেশে দেখবলে পাওয়া গেছে। আর আজির পুয়ার ভাগরপা আমি দেখাইছো, আমি এই মুহূর্তটো কিছু ভিজুয়ালস আমি দেখাইছো কত কেন পালন করা হয়েছে সেয়া দেখাই গেছো। কিন্তু যিয়ে নহক রাজ্যের লগতে সমগ্র দেশত গণেশ চতুর্থী পালন করা হয়েছে। কিন্তু মুম্বাইয়ের যে দৃশ্য বা মুম্বাইয়ের কথা সদায় সুকীয়া, এভাবেই সুকীয়া কারণ গণেশ চতুর্থী মুম্বাইত অত্যন্ত উলহ মালহে দশদিনিয়াক পালন করা হয়। আর গতি সেই উৎসব খুব সুন্দরকে পালন করে, আনকি দশদিনের বা নদিনের পিছর বিসর্জনও দিয়ে। আর এফালে আমি রাজ্যের যদি কথা কোঁ, তাহলে আজি গণেশ চতুর্থী আর আজিরপা একটা বিশ্বাস আছে যে এটার পূজার বতর আরম্ভ হয়েছে। কারণ সকল দেব দেবী পূজা করার পূর্বে যেহেতু গণেশক সন্তুষ্ট করাব লাগে বা করব লাগে বলে কোয়া হয়, এক মান্যতা আছে, এক বিশ্বাস আছে। গতি সেই অনুপাতে এই গণেশ পূজা আরম্ভ হয়। সকল পূজার পূর্বে গণেশক পূজা করা হয় আর গণেশক পূজা করার পিছতে আরম্ভ হয় পূজা। গতি এয়া আমি দেখাই গেছো দৃশ্যসমূহ। কিন্তু আমি মুম্বাইর কথা যেটা কোথাও, গতি আমি মুম্বাইর দৃশ্য আপনার দেখাম। সর্বেশ তিওয়ারি আছে আমার সুত্রে। সর্বেশ তিওয়ারি জি, বাপ্পা কি স্বাগত কে লিয়ে মুম্বাই মে ক্যা ক্যা হো রহা হ্যাঁ, কহাঁ কহাঁ কিতনে খুবসূরত জো ভিজুয়ালস হ্যাঁ, ভি আপ হমে দিখায়েঙ্গে আর হমারে দর্শকো কো হাম দিখানা চাহেঙ্গে আপকে জরিয়ে। সর্বেশ জি, महाराष्ट्र में जिस तरह से एक मान्यता है लालबाग के राजा की, मुंबई के लालबाग राजा की पंडाल में खड़ा हूँ सामने। सबसे पहले मैं अपने न्यूज 18 दर्शकों को जो भव्य प्रतिमा है बाप्पा की, गणेश की, उसके दर्शन करा रहे हैं। तमाम भीड़ देख सकते हैं कि ये जो भीड़ है, ये कोरोना काल की जो महामारी थी उसके 2 साल के बाद इस तरह से बड़े पैमाने पर इस तरह से त्यौहार सेलिब्रेट हो रहा है गणेश उत्सव का। 2 साल में ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं नज़र आ रही थी। काफ़ी इंतज़ार किया जा रहा था इस पल का कि किस तरह से एक जो त्यौहार मनाया जाता है गणेश उत्सव का, देख सकते हैं किस तरह से तमाम पुलिसकर्मी यहाँ पर तैनात हैं। मुंबई पुलिस के सिक्योरिटी जो भीड़ है उसको कंट्रोल करने में लगी हुई है। मुंबई में इस तरह से तकरीबन 2500 से 3000 अलग अलग गणेश पंडाल हैं जो अलग अलग तरीके से गणेश उत्सव मनाते हैं। पूरे महाराष्ट्र में इसकी धूम मस्ती है गणेश उत्सव के दौरान। सिक्योरिटी को कंट्रोल करने के लिए जो तस्वीरें, जो दृश्य यहाँ पर लालबाग राजा के पंडाल में दिखाई दे रही है, इसी तरह की सिक्योरिटी हर पंडाल में की गई है। हालांकि लालबाग राजा का पंडाल काफ़ी बड़ा पंडाल है तो यहाँ पे सिक्योरिटी के लिहाज से पुलिस की तैनाती ज़्यादा की जाती है। सीसीटीवी कैमरे बिल्कुल सर्वेस लालबाग राजा की बात अलग होती है। सर्वेस जी जी सर्वेस वहाँ पे दिखाई जा रही है कि सुरक्षा व्यवस्था के बारे में अगर थोड़ा सा आप हमें बताएंगे। और दूसरी बात ये है कि हम बार बार यही कहेंगे कि मुंबई में जब ये गणेश जी की गणेश चतुर्थी पाला जाता है तो ये 9 दिन तक किया जाता है ना, और उसके बाद क्या होगा और कहाँ कहाँ किस तरह से मनाया जाएगा, ये भी थोड़ा सा डिटेल्स में आप हमें बताइए सर्वेस। देखिए आज गणेश उत्सव की शुरुआत और स्थापना तो एक दिन पहले ही हो जाती है, मुख दर्शन कराया जाता है, लेकिन तकरीबन 11 दिनों का ये त्यौहार होता है। 11 दिन विसर्जन किए जाते हैं मुंबई के जितने भी 6 से 7 चौपाटी हैं वहाँ पे विसर्जन किया, लेकिन पूरे 11 दिन के उत्सव में तमाम जितने भी गणेश भक्त रहते हैं अलग अलग पंडालों में पहुँचते हैं। हज़ारों की संख्या में लोग अपने घरों में भी स्थापना करते हैं पंडालों में, लेकिन सर जो तस्वीरें लालबाग के राजा में दिखाई दे रही है इसकी जो छवि होती है कुछ अलग सी दिखाई देती है। एक हुजूम जो भीड़ यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है पुलिस कंट्रोल कर रही है, वो हुजूम नज़र आ रही है। सिक्योरिटी किस तरह की होती है हम बातचीत करते हैं यहाँ पे सुधीर सालवी जी हैं सेक्रेटरी लालबाग राय। सुधीर जी, सिक्योरिटी 2 साल के बाद बड़ा त्यौहार मनाया जा रहा है, क्या कुछ सिक्योरिटी लालबाग के राजा पर एक्स्ट्रा की गई है पहले भी देखी जा रही है? लालबाग का राजा का ये 91वां साल है और आज शुरुआत हुई है लालबाग के राजा की। प्राण प्रतिष्ठा होके आज सुबह 6 बजे से दर्शन की लाइन शुरू हो चुकी है और बहुत बड़ी भीड़ है, क्योंकि 2 साल लालबाग का राजा का आगमन हुआ नहीं था तो आज भक्तजन भावुक होके
लालबाग के राजा के चरणों में नतमस्तक होने को आ रहे हैं। सिक्योरिटी के लिए आप लोग ने क्या क्या इंतजाम किया? आपने आपके कार्यकर्ता तो नजर आ रहे हैं, पुलिस फोर्स की तरफ से क्या डिमांड की, क्या क्या? पूरी सीसीटीवी कैमरा हर जगह पे तैनात है, बैगेज स्कैनर हर जगह पे है, DFMD है, HHMD है, हमारे पूरे कार्यकर्ता और मुंबई पुलिस हमारे साथ काम कर रही है, मुंबई महानगर पालिका हमारे साथ काम कर रही है। और मुझे आशा है कि कार्यकर्ता और मुंबई पुलिस आज जैसी भीड़ यहाँ उमड़ आई है, पहला ही दिन है, तो मैं भी आशा करता हूँ कि 10 दिन ऐसे ही भीड़ रहेगी। तो पूरे पैमाने से हर कार्यकर्ता भाविक, हर भाविक का अच्छी तरीके से दर्शन होना चाहिए, इसलिए हम 10 दिन यहाँ दिन रात काम करेंगे। मंडल के अध्यक्ष कमले जी भी हैं। कमले साहब, जो कुछ साल पहले तस्वीरें थी सिक्योरिटी की, इस बार कुछ अलग तस्वीरें हैं, सिक्योरिटी गार्ड महिलाएं आगे तैनात हैं ताकि कुछ जो अफवाह उड़ाए जाते थे उन पर लगाम लगाया जा सके। नहीं, काफ़ी लालबाग का राजा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडल का अभी 89th ईयर है, तो काफ़ी 89th ईयर में काफ़ी बदलाव हम लोगों ने, जैसे सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली हमने एक्सेप्ट किए। महिलाओं की जो सिक्योरिटी है वो बहुत सालों से हम लोग अभी यहाँ पे लॉन्च करते हैं ताकि कुछ भी महिलाओं की जो सिक्योरिटी के वजह से अच्छा सुरक्षा, ये सिक्योरिटी हमें महसूस होती है, ताकि बहुत सारे लेडीज़ या हमारे भगिनी आती है दूर से लालबाग का राजा का दर्शन करने के लिए, तो उनका वो कम्युनिकेशन लेडीज़ अच्छे तरह से कर सकते हैं। और फिर बाद में जो कितनी लाइन कहाँ कहाँ से छोड़ी जा रही है, टोटल कितनी अंदर का तो हमने देखा काफ़ी, जैसे सीढ़ी में जैसे रो वाइज आते हैं, यहाँ पर टोटल कितने दूर से भक्त आ रहे हैं? नहीं, वैसे देखा जाए तो मुख्य दर्शन ये मेन लाइन है और चरण स्पर्श की जो लाइन है वो भी अलग एक लाइन है, बाकी ये सब हमारे जो कुछ VIPs वगैरह उनके लिए जो गेट बनाए हैं। सर्विस अगर हो सके तो आप जी, सर्विस अगर हो सके तो लोकल रेसिडेंशियल लोग हैं और बप्पा का उनके भी गेस्ट आते रहते हैं, देख सके तो वो सब VIP के लिए वो जो बनाए वो 3 या 4 ऐसे लाइन है और इसमें पूरा नियोजन है, इसमें कुछ भी ऐसा विजुअल दिखाते रहे, विजुअल गणपति बप्पा के। इस बार सेलिब्रिटी कौन कौन आएंगे? हाँ जी सर्वेस, अभी फिलहाल तो सेलिब्रिटी बोलेगा तो सुबह ही फिल्म सिटी फिल्म स्टार कार्तिक आर्यन जैसे कलाकार आए हैं और बहुत सारे मराठी कलाकार भी आके गए। अभी यहाँ पे 10 दिन और अपना उत्सव है 9 तारीख दो, तो और भी सेलिब्रिटी आने की संभावना है, क्योंकि हर साल लालबाग का राजा का दर्शन लेने के लिए मुंबई से, मुंबई के बाहर से, महाराष्ट्र या पूरे हिंदुस्तान से भाविक सेलिब्रिटी आते रहते हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री डिप्टी CM भी आने वाले हैं। हाँ, एकनाथ शिंदे साहब हर साल लालबाग का राजा का दर्शन के लिए आते हैं, आज तक मंडल का किसी भी इनविटेशन उन्होंने कभी हमें टाला नहीं है। दर्शन में उद्धव जी आके गए, क्या वापस आने वाले हैं? आने की संभावना, अभी उनका शेड्यूल अलग अलग रहता है, बहुत सारे बिजी पर्सनलिटीज है ये वो अपने महाराष्ट्र के, और उनका जैसे बिजी शेड्यूल रहेगा उसमें से अगर वो टाइम जैसे मैनेज करेंगे तो जरूर आ सकते हैं। कामले जी जो मंडल के अध्यक्ष हैं, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर लालबाग राजा ने काफ़ी अलग इंतजाम किए हैं कि कुछ बातें कुछ सालों पहले जिस तरह से थी, अब महिलाएं गार्ड लगाई गई हैं पंडाल के ठीक बप्पा के। मैं अपने कैमरा से कहूंगा कि एक बात 10 दिन तक यही भीड़ लगाई गई, ऐसे ही भीड़ दिखाई जाएगा ना 10 दिन तक, 10 दिन तो विसर्जन तक, मतलब ये भीड़ जैसे रहेगी, ये भीड़ दिन ब दिन बढ़ती जाएगी, ये भीड़ दिन ब दिन बढ़ती जाएगी, कम नहीं होगी, क्योंकि 2 साल के बाद का जो मौका आया एक बड़े त्यौहार को लेकर ये भीड़ दिन ब दिन बढ़ती जाएगी। सुरक्षा व्यवस्था भी जैसे जैसे भीड़ बढ़ेगी उसको लेकर बढ़ती जाएगी। मुंबई पुलिस पूरी तरह से अलर्ट है, सरकार की तरफ से साफ आदेश है कि हर संदिग्ध चीज़ों पर नजर रखी जाए, चाहे वो इंसान हो या कोई सामान हो या बैग हो, सारी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए मुंबई पुलिस अपने सर्वर रूम में काम कर रही है। जितने भी पंडालों में CCTV कैमरे लगाए गए हैं उनके कनेक्शन उनके पंडाल में तो है ही है, साथ ही मुंबई पुलिस देखिए सर्वेस भक्त जो है वो मतलब एक बार अगर बप्पा की दर्शन हो जाए उसी के लिए वो लोग आगे बढ़ रहे हैं सर्वेस, और बहुत ज्यादा भीड़ है सर्वेस, मतलब यही जो भीड़ हमें दिखाई दे रही है, ऐसे ही जो भक्त है तो हर एक मंडप पे मतलब यही भीड़ दिखाई जाएगी है ना विसर्जन तक, सिर्फ ये लाल बक्शा में ही नहीं, सिद्धि विनायक में हो या फिर जहाँ कहीं भी हो या फिर घर घर में भी तो मुंबई में मनाया जाता है सर्वेस। जी बिल्कुल, अब जिस तरह से आज पहले दिन है गणपति का, आज मुंबई की तकरीबन कह सकते हैं कि लाखों की संख्या में जो मुंबई का रहे या मुंबई से बाहर रहने वाले हैं, महाराष्ट्र के पकड़ सकते हैं, जिन्होंने 1.5 दिन की गणपति जो 1.5 दिन तक बैठाते हैं
कल डेढ़ दिन की गणपति का विसर्जन होगा, उसके बाद तीन दिन तक जो गणेश की प्रतिमा स्थापित करते हैं अपने घरों में, उसके बाद तीन दिन का विसर्जन होगा, उसके बाद पाँच दिन का होगा, उसके बाद सात दिन का होगा, सात दिन के बाद फिर ग्यारहवें दिन जितने मुंबई और महाराष्ट्र के पंडाल हैं, देश भर के लोग अपने बड़े पैमाने पर सार्वजनिक रूप से मनाते हैं इसे पंडालों में। ग्यारहवें दिन आपको अपने लाल बख्शा राजा के वहाँ से इस मंडप से आपने हमें लाइव विजुअल्स अपने हमें दिखाया, आपके जरिए हमने अपने दर्शकों को भी दिखाया और बहुत ज्यादा भीड़ उमड़ी पड़ी है वहाँ पे। शुक्रिया सर्वेश। আর যেহেতু আমি এই মুহূর্তত মুম্বাইৰ পৰা দেখুৱালো পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ আৰু এতিয়া আমি যেহেতু ৰাজ্যৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত আজি গণেশ চতুৰ্থী পালন কৰি থকা হৈছে, গণেশ পূজা পালন কৰি আছে, গতিকে আমি এই মুহূৰ্তত আমাক দেখুৱাব ৰিংকুত আছে। হয়, আজি গণেশ পূজা সমগ্ৰ ৰাজ্যৰ লগতে গোৱালপাৰাতো দেখা গৈছে গণেশ পূজাক লৈ পেলাই উখল মাখল পৰিৱেশ। আৰু এই মুহূৰ্তত মই উপস্থিত আছো গোৱালপাৰা চহৰৰ বৰ বজাৰত, পূজা অৰ্চনা কৰা পৰিলক্ষিত হৈছে। আমি দেখুৱাই আছো সমগ্ৰ দৃশ্য, দেখুৱাই আহিছো এক নান্দনিক দৃশ্য বুলি ক'ব, আটক ধুনীয়াকৈ ফুলেৰে এনেধৰণৰ পূজা মণ্ডপটো সজাই পৰাই তুলিছে। মোৰ লগত দেখা গৈছে ইয়াত যে বিষয়ববী আছে, পূজা কথা পাতিব বিচাৰে, গতিকে আজি পূজাৰ কেনেকুৱা প্ৰিপাৰেশ্যন কেনেকুৱা? আমি অন্য বছৰৰ দৰে এইবেলিও আমি আমাৰ অষ্টম বাৰ্ষিক গণপতি চতুৰ্থী আয়োজন কৰা হৈছে। আমাৰ ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতাত আমি ভালে ধৰণে আয়োজন কৰিছোঁ আৰু আমাৰ আবেলি নাম কীৰ্তন হ'ব, অহাকালি আমাৰ বিসৰ্জন আছে আৰু আমি অহাকালি সকলো ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা উপস্থিতি কামনা কৰিলোঁ। আৰু ৰাতিপুৱাৰ পৰা আপুনি দেখি আছে ভক্তৰ আগমন ঘটি আছে, ধুনীয়া কৰি পূজা হৈ আছে আৰু আশা কৰিছোঁ আৰু সময় গৈ থাকিব, মানুহ লাহে লাহে ভক্ত আগমন হৈ থাকিব। নিশাৰ ভাগত কেনেকুৱা, সন্ধিয়াৰ ভাগত কেনেকুৱা প্ৰগ্ৰেম? সন্ধিয়াৰ ভাগত আমি নাম কীৰ্তন থাকিব, তাৰপিছত আমাৰ প্ৰসাদ বিতৰণ থাকিব। আৰু এই মুহূৰ্তত আমি আন এটা প্ৰসংগলৈ আহিছোঁ, যিহেতু